मैं आपका होस्ट डॉक्टर सुशील कुमार, और मैं आज आपके साथ में सौरिया मुंजाल के साथ में हूँ। सौरिया इज ए मैनेजमेंट ग्रेजुएट बाय क्वालिफिकेशन, लाइफ कैटलिस्ट एंड ब्रांडिंग स्ट्रेटजिस्ट बाय प्रोफेशन एंड ओरेटर बाय एट हार्ट। सौरिया इज द फाउंडर ऑफ टू हैजी सर्कल्स, ए स्टार्टअप एंड एनकरेज पीपल्स। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा अगर सौरिया के बारे में पढ़ूंगा तो वो उतना अच्छा नहीं होगा। इट विल बी बेटर दैट वी डायरेक्ट इंटरेक्ट विद दी सौरिया, और उन्हीं के थ्रू जो है पूछते हैं कि वो क्या स्टार्टअप है और किस तरीके से जो है ये स्टार्टअप स्टार्ट हुए हैं। और एक सौरिया का जो है ना ब्लॉग अभी स्टार्ट किया है, ब्लॉग को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं। नाम मैं अभी रिवील नहीं करूँगा, नाम आपको अभी जब हम लोग बात करेंगे तो आप देख पाएंगे। और यूट्यूब इंस्टाग्राम पे आप सौरिया का जो ब्लॉग है, और ये बोलते हैं कि वर्ल्ड का फर्स्ट परसेप्शन ब्लॉग है, तो वो क्वेश्चनिंग में एक्चुअली मैं उसको इंक्लूड करूँगा कि ये वर्ल्ड का फर्स्ट जो ब्लॉग हुआ तो कैसे हुआ और किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये लोगों को मोटिवेट करता है, स्टूडेंट को मोटिवेट करता है, और इन जनरल ऐसे बहुत से क्वेश्चन होंगे जो इस इंटरेक्शन में आप सौरिया के थ्रू उनका रिस्पॉन्स और जो प्रेजेंट सिचुएशन है, एक्चुअली पैनाडेमिक जो सिचुएशन है अभी हम लोगों की उसमें, क्योंकि सौरिया जो अभी यूथ हैं और जस्ट कंप्लीटेड दी एमबीए प्रोग्राम, तो वो जो किस तरीके से आज की सिचुएशन में स्टूडेंट को कुछ अपने जो सजेशन है वो दे पाएंगे, तो वो हम लोग इस वीडियो में जो है अभी आपके साथ में डिस्कस करेंगे। तो सौरिया, आप अपने बारे में थोड़ा सा, जितना मैं बोल चुका हूँ उससे थोड़ा सा ब्रीफ करके आप बताओ। Thank you so much, Dr. Sushil. Thank you so much. Before I start, it is an honor to be here with you. It really means a lot to me because I have studied from you, and the knowledge that I have of physics, the love that I have for physics, you have a huge role to play in it. So thank you very थैंक यू much for थैंक यू, having इट्स me. माई प्लेजर सौरिया। It's an honor. हाँ So for all the viewers, my name is Shaurya Munjal, like So just introduce, and I would just want to tell a little more about myself before we start. And already a lot has been said, but I'll just share a few more points. The blog that I run is by the name Peeling the Onion, and there was a reason to start it because on Instagram, when I went, I could only see people talking about fashion, food, lifestyle, makeup. And I did not find that we were talking about real things. We were talking without filters, without Instagram filters, without the filters of makeup. So I really felt the need to talk about real things, real topics, and change people's perception about Instagram, and also change their perception in terms of the daily things that they see. So I wanted people to have a different perspective towards things, and that is why I started on Instagram and on YouTube something called Peeling the Onion. The phrase itself means digging deeper, so digging through the layers of the onion, that is what it symbolizes. And that is about it. When it comes to the startup Two Hazy Circles, it is a startup that helps people to express themselves better. That again was a need of the hour because I could see very clearly that every time somebody had a real problem, people would be like, "अरे इतनी बड़ी क्या प्रॉब्लम है? सारा दिन रोते क्यों रहते हो?" यस The response, it was not the right response to people. अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है, nobody would want to sit down and listen to that person. They'd be like, "चलो आओ पार्टी करते हैं, तुम भूल जाओगे." So that's not a response to somebody's problem. And so we thought to start something where people can express freely without any judgments. They meet like-minded people, and so Two Hazy Circles was born. And since then, we've been doing that. We've been conducting various workshops for multiple age groups, and that's what we try to achieve. We help people to express themselves better. फीलिंग दी ओनियन जो नेम है, एक्चुअली जी. ये क्यों माइंड में आया और क्यों ऐसा लगता है कि जब हम लोग अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं कि वो जो थॉट्स की लेयर हाँ. हैं, क्या उस सेंस में राइट किस तरीके से थोड़ा। जी. हाँ सर, पीलिंग द अनियन एक्चुअली एक फ्रेज है इंग्लिश में जो बहुत लोग यूज नहीं करते, बट इट इज एक्चुअली अ फ्रेज.
तो जब मैं नाम सोच रही थी, मुझे कुछ ऐसा चाहिए था जिसमें मैं ये बता सकती कि हम दिल की बातें करेंगे, वो बातें करेंगे जो दिल तक जाए, वो बातें करेंगे जो आप रोज करते हैं बट उतनी डेप्थ में नहीं करते, तो मुझे कुछ ऐसा नाम चाहिए था। फिर मैंने सोचा कि अगर मैं ये बात कर रही हूँ कि हाँ कुछ ऐसी चीज चाहिए जिसमें मैं यू नो आई एम डिगिंग डीपर, तो वो क्या हो सकता है? वो लेयर्स जिसके अंदर मैं जा रही हूँ, किस में लेयर्स होती हैं? तो आई थॉट अनियन में लेयर्स होती हैं। डेफिनेटली जब मैंने सर्च किया गूगल पे तो पीलिंग द अनियन वॉज अ फ्रेज इटसेल्फ, तो मुझे लगा अरे परफेक्ट है, नाम मिल गया। दिस इज वॉट वी वॉन्ट टू डू, दिस इज वॉट वी वॉन्ट टू अचीव, कि लोग समझें इस बात को कि हम बहुत सरफेस लेवल पर चीजें देखते हैं, वी डू नॉट गो इन टू द डेप्थ, एंड दैट इज इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड अनदर ह्यूमन बींग। ये हमारी स्ट्रेंथ है एज ह्यूमन बींग्स कि हम किसी चीज को बहुत डीपली समझ सकें, दैट इज हाउ वी डिफरेंट फ्रॉम मशीन्स। थोड़ा सा मैं एक्चुअली अब मुझको मैं आप सब कुछ बोल चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी जी आपकी जो ग्रेजुएशन बीटेक रहा वो कंप्यूटर साइंस से रहा, फिर अभी आपने एमबीए किया, तो ये जो स्विचिंग हुआ है और एमबीए आपका जो मुझको लग रहा है कि जैसे कि ये ब्रांडिंग में रहा होगा या कुछ इस तरीके से, क्या क्या स्पेशलाइजेशन था? ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार आंसर किया है, और उसका सिंपल आई थिंक ये क्यूरोसिटी इसलिए ज्यादा लोगों को रहती है क्योंकि बहुत वैलिड क्वेश्चन है, क्यों बीटेक के बाद यू नो एक इंजीनियरिंग की डिग्री के बाद मैंने क्या किया, मैंने काम करना शुरू किया एक स्टार्टअप में जो जहां पर मैं ब्रांडिंग और मार्केटिंग का काम करती थी। फिर मैंने दूसरे स्टार्टअप में स्विच किया, वहां पर भी मैं ब्रांडिंग मार्केटिंग और बिजनेस डेवलपमेंट का काम कर रही थी। आई यूज टू लव दैट, वो मेरा नेचुरल टैलेंट था एंड आई वॉज लकी कि लोग पहचान पाए उसे एंड आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू वर्क इन इट। जब मैंने एमबीए के लिए डिसाइड किया सर, तो आई न्यू कि मुझे जॉब नहीं चाहिए थी, तो मैंने एमबीए ली इन अ कोर्स कॉल्ड इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप। सो दिस इज एमबीए इन इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप फ्रॉम सिम्बायोसिस इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट पुणे। ग्रेट। सो ये कोर्स आपको इट हेल्प्स यू टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर, इट टीचेस यू द नुएंसेस ऑफ बिकमिंग एन एंटरप्रेन्योर, इट गिव्स यू अ होलसम नॉलेज ऑफ यू नो वॉट एन एंटरप्रेन्योर इज, हु कैन बिकम एन एंटरप्रेन्योर, वॉट इज रिक्वायर्ड टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर। सो ऑल दीज थिंग्स आई वॉज लर्निंग देयर, and because I already had that inclination towards starting a business during my MBA only, I started Two Hazy Circles. So after I think 9 months into the MBA, I started Two Hazy Circles. ओके तो इसलिए इतना ज़्यादा स्विच नहीं आया MBA के बाद, बट हाँ वो पहला जो स्विच था फ्रॉम इंजीनियरिंग टू मार्केटिंग टू ब्रांडिंग, दैट वॉज अ ह्यूज स्विच, बट आई थिंक चटकारा यूनिवर्सिटी वॉज वेरी सपोर्टिव दैट डे, उन्हीं की वजह से मैंने अपने ये जो टैलेंट था मार्केटिंग का ब्रांडिंग का वो मैंने एक्सप्लोर किया, जस्ट बिकॉज मुझे बहुत इनकरेज किया गया था कॉलेज में टू एक्सप्लोर दैट साइड एज वेल। तो ये मेरे ऑडियंस के लिए एक्चुअली अब क्लियर हो चुका होगा कि मैं जिसके साथ बात कर रहा हूँ वो नॉट ओनली एक कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट बट वो मैनेजमेंट का भी कोर्स कर चुके हैं और एंटरप्रेन्योर ऑलरेडी स्टार्टअप कर चुके हैं और ब्लॉगिंग भी कर रहे हैं और साथ साथ में ब्रांडिंग और ये जो उनके टैलेंट है साथ में जो अभी पेलिंग दी ऑनियन के थ्रू एक्चुअली जो ह्यूमिनिटी है जो सेंसिटिविटी है अबाउट टू दी सोसाइटी उसको भी अंडरस्टैंड करने का उसको भी एक्सप्रेस करने का और उसको भी एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने का टू द पीपल, राइट? वो उनके साथ में अभी एक्चुअली बात कर रहा हूँ। तो आप थोड़ा सा इसको और लाइट इसमें आप डालोगे कि जब ये एक्सप्रेशन की बात आती है एक्चुअली, तो एक्सप्रेशन वो एज नहीं देखता है एक्चुअली, वो एक छोटा बच्चा है या मिडल एज में है या ओल्ड एज का है। मैनी टाइम्स वी ऑब्जर्व कि जो एक्सप्रेशन है उसमें हम कहीं ना कहीं एक गैप फील करते हैं सम टाइम्स, या एक कहीं ना कहीं हेजिटेशन भी है। तो अगर हम वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएँ तो किसी पॉइंट को लेकर के तो हम अपने आप को बड़ा रिलैक्स फील करते हैं, बट मैनी टाइम्स वो जो पॉइंट है उसको हम लोग या तो ब्लॉक कर देते हैं या एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते हैं। तो आपका ये जो ब्लॉग है आपका जो एफर्ट्स है टुवर्ड दिस साइड वो साइकोलॉजिकली किस वे में है? मेरे मेरा मेरा सो आई क्वेश्चन थिंक ये बहुत ही अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है, बिकॉज आप
ये समझ पाए एंड आप ये रियलाइज करते हैं बिकॉज यू आर सो एक्सपीरियंस्ड कि हमारे में वो गैप एक्सप्रेशन में आ जाता है. द प्रॉब्लम इज अ लॉट ऑफ टाइम्स पीपल डू नॉट इवन अंडरस्टैंड. लोग ये मानते भी नहीं है, समझते भी नहीं है, एक्सेप्ट भी नहीं करते हैं कि वो गैप एक्सप्रेशन में है या इम्पोर्टेंस ऑफ एक्सप्रेशन क्या है. सो ये जो यहाँ पर जो हम एक्सप्रेशन की बात कर रहे हैं, इसका एक तो कोई एज ग्रुप नहीं है. आपने बिल्कुल सही कहा कि एज का कोई इससे लेना देना नहीं है. आपको मैं बहुत इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ. जब हमने टू हेजी सर्कल स्टार्ट किया उस टाइम पे मैं पूना में थी बिकॉज मैं यू नो एमबीए परस्यू कर रही थी. तो हम वहाँ पर मीटअप्स कराते थे. मीटअप्स इज नथिंग बट अ गेट टुगेदर. आप आइए, आपको एक एजेंडा, एक टॉपिक हम देंगे, प्रोवाइड करेंगे और वो सारे जो भी लोग रजिस्टर करते हैं दे कम टुगेदर एक कैफे में और वहाँ पर हम उसके ऊपर एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे. सो दिस वॉज ये टू हेजी सर्कल्स का एक वर्टिकल था जिसमें हम कह रहे थे कि कोई भी रजिस्टर कर सकता है. और मेरे लिए अचीवमेंट तब थी जब मिनिमम एज उस मीटअप की थी 18 इयर्स ओल्ड. सो हमारे पास एक 18 इयर्स ओल्ड लड़की थी एंड मैक्सिमम एज वो 68 इयर्स ओल्ड. तो वहां पर उस टाइम हमारे पास आई थिंक 15 पार्टिसिपेंट्स थे एंड इट वाज सो ब्यूटीफुल. इतना अच्छा लगा ये सोच के क्योंकि आप जब अपने पेरेंट्स से बात करते हैं तो आपको लगता है वो आपको कभी समझ नहीं पाएंगे. राइट, जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को समझाते हैं तो उनको लगता है ये कभी सुनेंगे नहीं. राइट, सो वो गैप बहुत ज्यादा है. राइट, एंड जब आप अपने पेरेंट्स की एज के लोगों से बात करें एज अ फ्रेंड, क्योंकि वहां मीटअप में सब फ्रेंड थे, आप किसी को अंकल आंटी कुछ नहीं बुलाते, आप एक दूसरे की ह्यूमन डायरीज हैं. ह्यूमन डायरीज जैसे एक हम डायरी में रात को लिखते हैं तो आपकी पर्सनल डायरी है, वो कोई पढ़ता नहीं है. राइट, वो आपकी दिल की बात कहीं और नहीं जाती. वैसे ही हर पार्टिसिपेंट टू हेजी सर्कल्स की मीटअप में एक ह्यूमन डायरी होता है. दैट मींस मैं आपको जो बताऊंगी वो आप तक रहेगा. तो जब वो फ्रेंडशिप का बॉन्ड बना तो अंडरस्टैंडिंग इतनी बेटर हो गई. जब वो पेरेंट्स की एज के लोग बता रहे थे कि मेरे यू नो बच्चों को ये फील होता है, मुझे इसलिए इनसिक्योर फील होता है, वो 18 साल की लड़की समझ पा रही थी क्योंकि एक बॉन्ड फ्रेंडशिप का था. तो इसका मतलब कि एक्सप्रेशन वो बॉन्ड चेंज कर सकता है. आप किसी को बड़ा या छोटा समझने की जगह उसे एक इंसान समझने लग जाते हैं, उसे एक ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट करने लग जाते हैं. वो बहुत ही अमेजिंग सिनर्जी वहां पर क्रिएट हो जाती है. ये है पावर एक्सप्रेशन की. तो अगर आज आप अपनी डॉटर से बात करें और आप उनको एज अ फ्रेंड ट्रीट करें तो वो आपसे बहुत ज्यादा देर बात करेंगे रादर देन आप उनसे बात करो एज अ फादर. ये सभी के साथ में एक्चुअली. तभी मेरा क्वेश्चन था कि वो एज नहीं है, मतलब वो बच्चे की साइड से भी है और वो हम लोग अगर पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स के साइड में भी है, जैसे ग्रैंडफादर या ग्रैंड पेरेंट्स है कुछ भी कहें, तो वो एज मैटर नहीं करती है एक्सप्रेशन के अंदर. एक्चुअली वो कहीं ना कहीं हम उस एक्सप्रेशन को ब्लॉक करते हैं. अगर एक्सप्रेशन ब्लॉक ना हो और वो कम्युनिकेट हो जाए उस फ्रेंडली एनवायरनमेंट के अंदर तो हम लोग अपने आप भी रिलैक्स फील करते हैं और सामने वाला भी रिलैक्स होगा. एब्सोल्युटली सर, इसमें मैं एक और पॉइंट ऐड करना चाहूंगी कि सिर्फ एज नहीं, लैंग्वेज भी कोई बैरियर नहीं है. अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आप हिंदी में बात कीजिए विदाउट फीलिंग कि अरे मैं अगर हिंदी में बात करूंगा तो कोई मुझे यू नो कम ना समझ ले. है ना, अगर आप कई बार ऐसा फीलिंग आती है कि सामने वाला बंदा इंग्लिश में बात कर रहा है, आप हिंदी में रिप्लाई दे रहे हैं तो आपको इनसिक्योर फील होने लग जाता है. बट वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्योंकि बात करने का सिर्फ एक रीजन होता है, वो होता है एक दूसरे को समझना, अपना पॉइंट कन्वे करना. वो किसी भी लैंग्वेज में हो कोई फर्क नहीं पड़ता. तो इसी चीज को अगर मैं थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दूं स्टूडेंट लाइफ के अंदर कि अगर उनको वो लगता है किसी, अब मैं स्विच कर रहा हूँ टूवर्ड्स द कैरियर एंड लाइक दैट थिंग, कि अगर प्लस टू तक एक्चुअली बच्चा जो है ना अपना इंटरेस्ट आइडेंटिफाई कर लेता है, जहाँ तक मुझको लगता है मैट्रिक या 11-12 तक आते आते उसको आइडिया हो जाता है कि वो उसके इंटरेस्ट क्या है और वो फ्यूचर में क्या चीज कर सकता है. लेकिन जैसे ही वो प्लस टू की बाउंड्री को क्रॉस करने लगता है तो वो ही और सी बेसिकली दैट चाइल्ड बेसिकली कैन नॉट एक्सप्रेस
हिमसेल्फ और हर सेल्फ कि भाई उसको ये कोर्स करना है। और मैनी टाइम्स व्हाट हैपन आई हैव ऑब्जर्व कि कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा है, जो ना बच्चे का जो टैलेंट है या जो जिस तरीके से भी मैं कहूँ कि इंटरेस्ट को एक्सप्लोर कर, अगर मैं अपना एग्जाम्पल लेके चलूँ तो मेरी जो बड़ी डॉटर है नॉन मेडिकल में थी, तो लेकिन कुछ हुआ तो उसके बाद में उसका जो इंटरेस्ट था आर्ट्स में बहुत ज़्यादा था। तो उसने जो है जब वो ओपन स्कूल के थ्रू फिर जो है आर्ट्स में अपना कंप्लीट किया एंड देन आफ्टर सी ज्वाइंड इंटीरियर डिजाइनिंग का कोर्स। और अब इंटीरियर डिजाइनिंग के अंदर वो जो क्रिएटिविटी है वो तभी आ सकती है जब आपके अंदर आर्टिस्ट बैठा हुआ है। तो वो उसके अंदर जो आर्टिस्ट बैठा हुआ था वो जो है ना हिलोरे मारने लगा और उसकी जो ड्राइंग पेंटिंग है उसके यूनिवर्सिटी के कॉरिडोर के अंदर जहाँ वो मैस वगैरह रिसेप्शन वो वहाँ पे लगने लगा। तो पॉइंट यही है कि भाई जो एक्सप्रेशन है या तो रोक दिया या फिर आपने रोक दिया, ये तो रोक दिया एक्सटर्नल सोर्स के थ्रू। एक्सटर्नल सोर्स उसमें पेरेंट्स भी हो सकते हैं, सोसाइटी भी हो सकती है, राइट, और आप अपने आप से भी हो सकते हैं। तो यहाँ जो मेन पॉइंट है वो मेन पॉइंट जो मुझको लग रहा है कि वन हैव टू बी वेरी क्लियर एंड वन हैव टू बी वेरी डिसाइडेड कि भाई उसको ये करना है और उसका ये इंटरेस्ट है। ओनली देन वो जो उसके इंटरेस्ट हैं उसको एक्सप्लोर कर सकता है, उसको आइडेंटिफाई कर सकता है और उसी के अंदर वो जो है ना एक किसी एक्सपर्टीज लेवल तक जा सकता है। सब बिल्कुल सही बात है। बस इसमें मुझे सिर्फ एक चीज लगती है, वो ये कि जब आप बात कर रहे हैं अबाउट बीइंग डिसाइसिव, है ना, कि आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या आप फील्ड चूज करना चाहते हैं, किसमें आप एक्सपर्ट होना चाहते हैं, दैट इज ट्रू। बट जो प्रोसेस है कि आप डिस्कवर कर पाए कि आप किस चीज में अच्छे हैं, उस चीज का प्रेशर बहुत ज्यादा है बच्चों पे। जैसे आपने बोला कि 11th 12th तक आपको समझ आ जाती है कि आप क्या करना चाहते हैं। अगर आप मेरा एग्जाम्पल लेके चलिए तो मुझे 11th 12th तक नहीं समझ आई थी कि मैं क्या करना चाहती हूँ। मैं नॉन मेडिकल में थी बिकॉज मुझे मैथ्स पसंद था, बट मुझे ऑनेस्टली केमिस्ट्री इसलिए पसंद थी क्योंकि टीचर बहुत अच्छी थी। 11th 12th में फिजिक्स का टीचर नहीं अच्छे थे इसलिए फिजिक्स कभी समझ नहीं आई। हाँ, ये होता नहीं, है। फिर अब मैंने अब मेरे को था कि नॉन मेडिकल करी है तो मुझे इंजीनियरिंग जरूर करनी है, ठीक है, तो इसलिए बिकॉज मैं चाहती थी कि मैं आर्किटेक्चर कर लूँ, बट अगेन वहां पर मेरे मार्क्स भी अच्छे आए, बट पेरेंट्स का कंसर्न था कि अपॉर्चुनिटीज कम है। जब मैंने बोला कि मुझे कलिनरी आर्ट्स का कोर्स करना है, आई वॉन्टेड टू बिकम अ शेफ, तो वो उस टाइम पे पेरेंट्स ने इतना एक्सेप्ट नहीं किया। तो फाइनली मुझे था कि अब इंजीनियरिंग तो करनी है। इंजीनियरिंग में आने के बाद, फर्स्ट ईयर के बाद, मुझे ये समझ आ गई कि इंजीनियरिंग मेरे लिए नहीं है। मैं कर सकती हूँ, मुझे ऐसा नहीं कि मेरे मार्क्स नहीं आएंगे, बट मुझे एज अ करियर नहीं चाहिए। तो मेरा दिमाग है साइंस वाला, बट आई डोंट वॉन्ट टू डू इट फॉर माई इंटायर लाइफ, आई डोंट वॉन्ट टू बिकम अ कोडर। तो मुझे ये समझ आ गई थी। अब बच्चे के ऊपर वो कितना प्रेशर है कि अगर मुझे शिफ्ट करना है, अगर मैंने मेरा एक्सप्लोर कर लिया टैलेंट की मार्केटिंग में ब्रांडिंग में है, आई वॉज लकी दैट आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी, पर बहुत बारी बच्चे को अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिलती या पेरेंट्स को समझ नहीं आता कि ये क्यों चेंज करना चाहता है। वो यही फोर्स करते हैं कि अब इंजीनियरिंग कर भी ली है तो जॉब भी आईटी में लो फिर, क्योंकि आईटी का वो बहुत ग्लैमरस लगता है हाँ, वर्ल्ड, बट हाँ, वो हाँ, है नहीं उतना ग्लैमरस, वो बहुत डिफिकल्ट वर्ल्ड है। वो एक्चुअली पेरेंट्स को बहुत कम दिखाई पड़ता है, जो पेरेंट्स उस लेवल पे हैं एग्जैक्टली उन। सर, हाँ, तो ये जो अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं एक्चुअली ये थोड़ा सा ना 6 7 ईयर या 8 ईयर्स ओल्ड पैटर्न का था, लेकिन जो जी आज अब आज चीजें बदल रही हाँ हैं। जो एट प्रेजेंट सिचुएशन है उस सिचुएशन के अंदर ये हम जो कहें कि गलत वर्ड भी होगा एक तरीके से भेड़ चाल, लेकिन फिर भी बोलना पड़ेगा कि मैक्सिमम उसी को फॉलो करते हैं। बट एट द प्रेजेंट सिचुएशन जो राइट सिचुएशन क्रिएट हो चुका है उस सिचुएशन के अंदर व्हाट डू यू थिंक बेसिकली कि जो स्टूडेंट्स हैं जो चिल्ड्रन हैं बेसिकली वो अपना जो कैरियर है इस वे में डिसाइड करें, तो थोड़ा सा उस पॉइंट पे लाइट। जी, तो एक तो पहली चीज, सबसे पहले बिफोर आई स्टार्ट, वो ये कि अगर जो भी स्टूडेंट सुन रहे हैं, अगर वो नहीं फिगर आउट कर पाए हैं अभी तक कि वो किस चीज में अच्छे हैं, उनको क्या पसंद है, क्या उनको खुशी देता है, या क्या वो चीज है जिसमें वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन सकते हैं, अगर आपको अभी तक नहीं समझ आई है तो कोई बात नहीं,
ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको नहीं पता कि वो क्या करना चाहते हैं, वो एक्सप्लोर करते रहते हैं, बस हार ना मानिए, एक्सप्लोर करते रहिए। अगर नहीं समझ आई, 25 साल के भी हैं, 26 साल के भी हैं, 46 अगर नहीं पता कि क्या कर रहे हैं, 46 के भी हैं तो भी वो डरने की जरूरत नहीं है इस बात से कि आपको नहीं पता चला कि आप आपका पर्पस क्या है। ठीक है, पहली चीज तो ये। दूसरी चीज सर, भेड़ चाल ऐसी चीज है कि आपने सही कहा कि चीजें बदल रही हैं, मगर जैसे पहले होता था कि बीए कर लो अगर मेडिकल नहीं करना, इन यू नो अगर साइंस नहीं करना, बेसिकली नॉन मेडिकल, मेडिकल नहीं करना तो बीए करके आईएएस बनने की तैयारी कर लो। ये पहले की मैं आपको बात कर रही हूँ, उस टाइम पे भेड़ चाल इस तरफ थी। फिर आया इंजीनियरिंग, क्योंकि कॉलेजेस बहुत खुल गए और यू नो प्राइवेट कॉलेजेस बहुत थे, तो भेड़ चाल हो गई इंजीनियरिंग की तरफ, वो बीए बन गई एक तरीके से। कि हर इंजीनियर ऐसा होता है कि अंदर ही अंदर वो चाहता है कि कुछ और काम मिल जाए मुझे, मुझे इंजीनियरिंग नहीं करनी। बहुत 1% ऐसे इंजीनियर्स होते हैं जो जिनका इंटरेस्ट होता है इंजीनियरिंग में, और वो इंजीनियरिंग इसलिए करते हैं क्योंकि वो बहुत अच्छे इंजीनियर्स बनना चाहते हैं। और ये बात मैं आईआईटी और एनआईटी सबकी मिलाकर कर रही हूँ, बिकॉज ये प्रूफ है कि जितने हमारे कमेडियंस हैं, जितने हमारे ब्रांड स्ट्रेटजिस्ट हैं आज की डेट में, वो सब आईआईटी से निकले हुए हैं। बिल्कुल राइट right? सो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप आईआईटी में भी पहुंच गए तो भी आप इसीलिए गए हो क्योंकि आप इंजीनियर बनना चाहते हो। आप इसलिए गए हो क्योंकि ये एक सेफ एरिया बन चुका है, एक प्रोफेशनल कोर्स जिसके बाद प्लेसमेंट मिल जाएगी, अगर ना चाहिए हो तो आप कुछ और कर सकते हैं। तो ये ट्रेंड है। अब जो ट्रेंड है वो टूवर्ड्स ब्लॉगिंग, टूवर्ड्स यू नो बिकमिंग एन इन्फ्लुएंसर, ये शुरू हुआ बिकॉज इंस्टाग्राम आया, टिकटॉक आया, इनकी वजह से ये शुरू हुआ। अब भेड़ चाल यहाँ पर है, तो कंपटीशन कभी कम नहीं होने वाला जहां पर भी भेड़ चाल होगी, मगर अपॉर्चुनिटी कैसे आप फाइंड कर सकते हैं उस भेड़ चाल में, कैसे आप डिफरेंट बन सकते हैं, वो आपको देखना पड़ेगा। जैसे मैंने परसेप्शन ब्लॉगर एक खुद अपने आप टर्म बनाई ब्लॉगर की, इससे पहले फूड ब्लॉगर, फैशन ब्लॉगर, लाइफस्टाइल ब्लॉगर, ट्रैवल ब्लॉगर यही होते थे। ये जो टर्म मैंने बनाई है इसीलिए बनाई क्योंकि मैं सेम फील्ड में कॉम्पिटिशन में नहीं घुसना चाहती थी। आई कैन नॉट बिकम द सेम यू नो काइंड ऑफ ब्लॉगर और मैं एक्सपेक्ट करूँ कि लोग मुझे फॉलो करें, वो नहीं हो सकता नहीं। क्योंकि वो ऑलरेडी इतने सारे हैं, इतने इस्टेब्लिश्ड ऑलरेडी ये ब्लॉगर्स हैं। सो जो बच्चे आजकल के हैं, आई रियली इनकरेज देम कि अब टाइम है कि आप अपने नेचुरल टैलेंट्स को कैसे मोनिटाइज कर सकते हो ये सीखो। वो ऐसे कि अगर कोई अच्छा गाता है तो वो गा के YouTube पे डाल सकता है, इफ ही और शी इज एक्चुअली अ गुड सिंगर, उनको प्रेजेंस मिलेगी एंड अल्टीमेटली YouTube विल स्टार्ट पेइंग देम। तो ये प्लेटफॉर्म्स पहले नहीं थे। जो नेचुरल टैलेंट को पहचान के उसको पॉलिश करके उसको कैसे आप मोनेटाइज कर सकते हो, ये आजकल के बच्चों के पास सबसे बड़ी ब्लेसिंग है। बिल्कुल, ये बड़ा अच्छा वर्ड आपने यूज किया कि जो नेचुरल टैलेंट को मोनिटाइज करना है। एक्चुअली इसको थोड़ा सा अगर एक्सप्लोर करें ना, तो आप जो बोल रहे हो अभी बोल रहे हो, और इसको मैं थोड़ा सा और भी अपनी साइड से ऐड कर दूं, उसका रीजन एक्चुअली ये है कि 1 and 2 years बिफोर ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा मार्केट के अंदर था कि जो फ्रीलांसिंग जो कैरियर, जिस तरीके से फ्रीलांसर्स हैं और जिस तरीके से फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटी है वो बहुत ज़्यादा ग्रो करने लगी थी और कर रही थी। तो और सडनली जनवरी के आसपास में या फरवरी में जैसे ही ये पैनेडेमिक सिचुएशन आया, तो उस सिचुएशन में इंडस्ट्री ने एक्चुअली उस कंसेप्ट को वेरीफाई कर दिया, और वहाँ पे उसको वो जो एक प्रिडिक्शन थी इंडस्ट्री की कि जो फ्रीलांसिंग है वो 21 के अंदर या 22 इस तरीके से ग्रो करेगा, वो वैलिड, मतलब वहाँ पे उनको एक तरीके से आप कहें ना, वो कंसेप्ट को वैलिडेशन मिल गया है, राइट जी। तो अब ये फ्रीलांसिंग जॉब या फ्री होम टू वर्क, ये जितने भी एक्चुअली कंसेप्ट हैं, ये कंसेप्ट रिलेट करते हैं टू दी स्किल कम्युनिटी जी और स्किल इकोनॉमी। तो पहले जो आप बोल रहे थे, अभी जो बोल रहे थे कि बीए, बीएससी और इंजीनियरिंग, वो एक्चुअली ट्रेडिशनल कोर्स हैं, और ट्रेडिशनल कोर्स के अंदर जो इकोनॉमी है वो जॉब इकोनॉमी है,
मतलब जॉब साहब, मिलती है और उसके बाद में वो सब उसी तरीके से काम करते हैं। लेकिन अब ये जो ट्रांजिशन आया है, इस ट्रांजिशन के अंदर आपने अभी जो बोल दिया कि नेचुरल टैलेंट को मोनिटाइज करना, दैट इंडिकेट टू वर्ड्स दी स्किल इकोनॉमी। बेसिकली एब्सोल्युटली, एवरीवन जो है वो मूव कर रहा है टूवर्ड्स जिसके अंदर जो भी टैलेंट है उसको एनहेंस करने के लिए। और उसके लिए जो अभी आपने बोल दिया कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म अवेलेबल है टू चेक दैट, पहले तो क्या था कि आप 10 लोगों को बताएंगे, 5 लोग उसमें बायस्ड होंगे, आपको पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलेगा नहीं मिलेगा, बट नाउ एवरी वन बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है एवरी वन इंडिविजुअल के लिए, और वहाँ वो उसको उसके थ्रू जज कर सकता है कि उसके अंदर जो टैलेंट है वो रियल में टैलेंट है या नहीं है। तो अभी जो फ्यूचर है एक्चुअली वो स्किल इकोनॉमी का है, और स्किल इकोनॉमी एब्सोल्युटली, राइट, तो स्किल इकोनॉमी के अंदर हम लोगों का ऑब्वियस है कि जो स्किल होंगे, जो स्किल्ड होंगे वो ही सर्वाइव कर पाएंगे। जी तो अब जो आप बोल रहे हैं कि भाई चाहे वो ब्लॉगिंग के थ्रू है और चाहे वो दूसरे जो डिजिटल मार्केटिंग ब्रांडिंग या जो भी कुछ आप कंसीडर करते हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं बात थोड़ी लंबी कर गया हूँ अपनी, लेकिन फिर भी शॉर्ट में बिगिनर टीचर नहीं, आप शॉर्ट बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, एंड आई अंडरस्टैंड योर पॉइंट ऑफ व्यू, आप बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। पहले ना, कुछ साल पहले, 4-5 साल पहले, इवन 6-7 साल पहले, ये ट्रेंड था कि अगर आपके पास टैलेंट है तो आप स्टार्टअप खोल लीजिए, ठीक है। एंड सब सारे इंक्यूबेटर्स एकदम से आ गए थे, बिल्कुल सारे कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट्स, सब इंक्यूबेटर्स प्रोवाइड करने लग गए थे। चिटकारा यूनिवर्सिटी के पास भी यू नो इंक्यूबेटर था, वहां पर मैंने 3 साल काम किया है। ये ट्रेंड था कि अगर आपका टैलेंट है तो टैलेंटेड लोगों को इकट्ठे करो एंड एक कंपनी खोल दो, एक स्टार्टअप बना लो, राइट। आज के डेट में उसकी भी जरूरत नहीं है। आज के डेट में अगर आपके पास एक पर्टिकुलर टैलेंट है, सो मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ सर। मेरे पास मेरी एक जूनियर कॉलेज में, उन्होंने आके मुझसे एक दिन पूछा कि मुझे नहीं पता कि मेरे को क्या करना चाहिए, राइट। एंड मैं उनसे बात कर रही थी कि आपको क्या लगता है, आपको क्या पसंद है करना, व्हाट आर यू बेस्ट एट, जो ऐसी कोई चीज जो आपसे बेहतर आपको लगता है कि बहुत सारे लोग नहीं कर सकते, बिल्कुल, दैट इज वेयर यू बिकम अबव एवरेज इन दैट पर्टिकुलर थिंग। तो शी सेड कि मैं शॉपिंग, ऑनलाइन शॉपिंग किसी से भी बेहतर कर सकती हूँ, मुझे हर वेबसाइट का, हर उसका सब कुछ पता है कि किस पे क्या अवेलेबल है और कितने में। ना अगर कुछ साल पहले आपको ये किसी ने बोला होता तो आप हंसते उस पे और आप कहते हैं कि अच्छा, उसको उसको फिर आप मोनेटाइज कैसे करोगे। ना व्हाट शी डिड वाज, उसने डिफरेंट ब्रांड से बात करी, मैंने उसको सजेस्ट किया कि आप ब्रांड से बात कीजिए और उनको बोलिए कि मैं जो आपके प्रोडक्ट्स हैं डिफरेंट वेबसाइट्स पे, कोई फ्लिपकार्ट पे, कोई कहीं पर, मैं उनको उनका एक लुक बनाकर, एक कंप्लीट लुक बनाकर इंस्टाग्राम पे डालूंगी एंड यू पे मी फॉर इट। जब लोग उस लुक की वजह से आपका प्रोडक्ट ज्यादा खरीदेंगे, आपको मुझे कमीशन दे दीजिएगा। बिल्कुल, शी स्टार्टेड अर्निंग फ्रॉम दैट। ओके, ये पहले के जमाने में पॉसिबल ही नहीं था। समहाउ इसको कुछ बोलते हैं एफिलिएट मार्केटिंग भी बोलते हैं। एफिलिएट मार्केटिंग का ये मतलब मुझे लगता है दिस इज नॉट इवन एफिलिएट मार्केटिंग, मार्केटिंग एफिलिएट मार्केटिंग फिर भी तब है जब यू नो यू आर ट्राइंग टू एसोसिएट विद अ ब्रांड इन ऑर्डर टू मार्केट दैट ब्रांड। यहाँ पर वो अपने टैलेंट को यूज कर रही है टू क्रिएट लुक्स, एंड अभी वो ब्लॉगर्स के लिए और ब्लॉगर्स के लिए भी लुक्स क्रिएट कर रही है। ग्रेट। सो बेसिकली द थिंग इज कि उसने ये टैलेंट पहचाना कि मैं, मेरे से बेटर ऑनलाइन शॉपिंग कोई नहीं कर सकता। हाँ, तो उसने तो पहचान लिया। अभी मैं सॉरी आपके साथ में एक पॉइंट शेयर करना चाहूंगा कि जैसे पेड़ है, पेड़ की जो नेचर है वो कुछ इस टाइप से है कि वो बड़ा स्ट्रिक्ट है, एक ही जगह वो हिलेगा डुलेगा नहीं, राइट। तो उसकी नेचर है एक्चुअली, वो उसको पता है कि अगर मैं स्ट्रिक्ट रहूंगा या इस तरीके से होऊंगा तो वो एक ही जगह खड़ा रहेगा। दैट मीन्स कि वो अपनी रूट को स्ट्रोंग करेगा, ये उसकी क्वालिटी है, ये उसकी आइडेंटिटी है। वैसे ही कोई दूसरा कोई इंसेक्ट ले ले, वो इधर से उड़ेगा दूसरी जगह पहुंच जाएगा, वहां पे पहुंचेगा फिर इसी तरीके से। तो एवरी जो इंडिविजुअल है उसकी एक अपनी यूनिकनेस है और उसकी एक अपनी आइडेंटिटी है। लेकिन जब हम लोग अपने ये चिल्ड्रन पे देखते हैं या बच्चे को देखते हैं या इंडिविजुअल को देखते हैं, तो
किसी किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक पर्पज ऑफ लाइफ जो है, हाउ बेसिकली वन कैन आइडेंटिफाई दैट और उसको फील करे कि ये तेरी लाइफ का पर्पज है. जी सर, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फर्स्ट ऑफ ऑल. और जो ये आपने एग्जांपल लिया है, ये सेम परसेप्शन मैंने अपने ब्लॉग पे लिखी थी कि आप एक ऐसा पेड़ या तो बन सकते हो जो एक जगह पर खड़ा है और अपनी स्ट्रेंथ इस चीज में मानता है कि मैं वहीं पर ही खड़ा हूँ, मैं वहीं पर ही स्ट्रांग बन रहा हूँ. जैसे पीपल का पेड़ है वो और स्ट्रांग होता जाता है, या बैनियन ट्री है वो और स्ट्रांग होता जाता है और अपनी जड़ें नीचे तक डालता जाता है, और भी जड़ें. तो बैनियन ट्री इतने साल रहता है, मगर आज की डेट में बैनियन ट्री, मान लीजिए अगर अगर आप एग्जाम्पल लेके चलें, तो कोई ऐसा पेड़ जो इजीली टूट सकता है, कोई छोटी उसी हवा आई झोंका आया टूट के कहीं और फिर से वो हो जाए, वो अडेप्टेशन आज की डेट में ज्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि चेंज बहुत जल्दी आ रहा है. बिल्कुल. सो पर्पस कैन बी द सेम. अगर अब मेरा पर्पस ये है कि मेरे को खुशी मिलती है इस चीज से जब मैं किसी के साथ इस तरीके से बात करती हूँ जहां पर वो मेरे से easily free flowing बात कर सके, मेरा purpose है लोगों को ये खुशी बांटना कि वो express कर सकते हैं. That is my purpose. ये मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस चीज़ में मिलती है. And it took me time to figure this out. Okay. And I'll tell you how to figure it out also. So, मगर जो इस चीज़ में मुझे खुशी मिलती है, मगर इसके तरीके different हो सकते हैं. अब जैसे मैं कह रही हूँ कि मुझे टू एजी सर्कल्स में ये चाहिए था कि लोग आके फिजिकली मिलें एक जगह पर, फेस टू फेस बात हो, पूरा मॉडल इसके अराउंड था. बट अगर मैं पैंडेमिक में भी यही सोचूं कि लोग आके मिलें, तो मेरा स्टार्टअप तो फेल हो जाएगा. बिल्कुल, बिल्कुल. तो मुझे चेंज करना पड़ा अपने आप को. नाउ आई एम क्रिएटिंग ऑनलाइन कोर्सेज. अब एक प्रॉपर ऑनलाइन कोर्स है जहां पर वन ऑन वन इंटरेक्शन है आपसे, हम सामने बैठ के बात करते हैं ऑनलाइन, एंड वी ट्राई टू फिगर आउट कि आप किस चीज में अच्छे हैं, उसके डिफरेंट पैरामीटर्स हैं. एक कोर्स है जिससे यू कैन अंडरस्टैंड योरसेल्फ बेटर एंड आपका एक्सप्रेशन इंप्रूव हो सकता है. तो मैं कर तो सेम चीज रही हूँ, मगर मैंने चेंज बहुत जल्दी किया खुद को, राइट. सो इसलिए आज की डेट में स्ट्रेंथ ढूंढना इस चीज में कि मैं एक ही जगह पर रिजिड खड़ा हूँ इज नॉट स्ट्रेंथ. मैं कितनी स्विफ्टली इधर उधर जाके अपने आप को चेंज करके एनवायरनमेंट के साथ घुल मिल सकता हूँ, वो स्ट्रेंथ है आज की डेट में. एंड जहां तक रहे बात पर्पस को पहचानने की, सो अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट हैपेंस इज कि आप हॉबी और पर्पस, ये दोनों चीजों को बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं. राइट. हॉबी कैन बी समथिंग जो आप चाहते हो कि जब आपके पास फ्री टाइम हो आप वो करना चाहते हो, एंड वो आपको खुशी देता है. बिल्कुल. आपका पर्पस वो है जो जब आप बिजी हो, जब आपकी लाइफ में इतना काम है कि आपके पास सांस लेने की भी फुर्सत नहीं है, तब भी आप वो चीज करने से खुद को नहीं रोक पाओगे. वो पर्पस है आपका. अगर वो पर्पस है कि किसी की मदद है तो वो आपका पर्पस है. अगर आपका पर्पस ये है कि मुझे कोई किसी चीज के ऊपर फोकस करना है, या मान लीजिए कुछ लोगों को इस चीज का बहुत खुशी होती है जब उनकी बातों पे कोई हंसे, या जिससे उनका दिन बन जाए, तो वो इंसान जिसको से कॉमेडी करना पसंद है, स्टैंड अप कॉमेडी पसंद है, अगर उसके पास बहुत काम भी होगा तो भी वो टाइम निकाल के स्टैंड अप कॉमेडी करेगा. बिल्कुल करेगा, राइट. उससे आप अपना, दिस इज द फर्स्ट स्टेप टू फाइंडिंग योर पर्पस, राइट. कि अगर आपके पास बहुत काम हो तब भी अगर एक चीज करनी हो तो वो आप कौन सी चीज करेंगे, क्या आपको खुशी देगा. जब आप रो भी रहे होंगे तो कौन सी वो चीज है जो आपको वापस एट पीस ला सकती है. दैट इज अनदर वे ऑफ फाइंडिंग योर पर्पस, बट इट इज अ लॉन्ग प्रोसेस, इट इज नॉट वेरी इजी. बट कंसिस्टेंटली अगर आप अपने ऊपर काम करते रहेंगे तो पर्पस फाइंड करना ईजी हो जाता है. इसीलिए ये कोर्सेज जो हम क्रिएट कर रहे हैं टू एज सर्कल्स के, वो इसीलिए हैं ताकि लोग अपना पर्पस फाइंड कर सकें, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. ग्रेट. एक ये अच्छा, अभी जो आपके साइड से बात निकल के आ रही है वो ये मुझको लगता है कि ये जैसे ब्लॉगिंग के अंदर माइक्रो नीश वगैरह है, उसी तरीके से एट एवरी प्लेटफॉर्म बेसिकली, और जितनी भी चाहे वो जॉब की बात देखें या जो दूसरी एक्टिविटी देखें,
जितना भी एक आप माइक्रो ब्रांच को कैच करते हैं या उस साइड अपने आप को एक्सप्लोर करते हैं उतना ही ज्यादा ग्रो करेंगे एट द प्रेजेंट सिचुएशन, राइट। तो यहाँ एक हाँ एक क्वेश्चन अभी और, जैसे कि हाउ डिड यू डिसाइड दैट यू वांट टू डू ऑल ऑफ दीज थिंग्स दैट यू आर डूइंग राइट नाउ? सर आई वांटेड टू डू इट बिकॉज़ मैं आपको एक बहुत क्विकली एक छोटी सी स्टोरी बताती हूँ। जब मैं कॉलेज में थी तो हमने क्या किया था, हमने सैटरडे को मिलना शुरू किया था, यू नो ऐसे ही बंच ऑफ पीपल सारे फ्रेंड्स ने, और हम किसी कैफे में मिलकर ना बातें करते थे और कोई भी टॉपिक लेते थे, चाहे वो पेरेंट्स हों, चाहे मनी लाइफ, कुछ भी टॉपिक लेते थे और उसके ऊपर बात करते थे। हमने ये रियलाइज किया कि मैंने देखा लोग जब बात कर रहे हैं किसी के पेरेंट्स के बारे में, कोई बात कर रहा है तो वो कह रहे हैं आई एम वेरी अटैच टू माई पेरेंट्स, मैं बहुत क्लोज हूँ, मैं बड़ा कंफर्टेबल हूँ अपने पेरेंट्स के साथ। और दूसरी तरफ एक इंसान बोल रहा है कि यू नो मैंने अपने फादर को इतने सालों से देखा नहीं है, वो यहाँ पर वहाँ पर रहते हैं या लेट घर आते हैं, तब तक मैं सो जाता हूँ। इतना डिफरेंस था दोनों बातों में। तो एक ही टॉपिक के ऊपर कोई इंसान रो रहा था वहां पर, कोई इंसान हंस रहा था और कोई इंसान दूसरे की तकलीफ समझ पा रहा था। वो जो फीलिंग थी ना सर रूम में, जब सब इतने दिल से बात कर रहे थे, वो चीज आज भी सोच के मुझे, इनफैक्ट अभी भी गूजबम्स हैं, वो चीज सोच के मुझे गूजबम्स होते हैं कि कितना ह्यूमन टच फील होता है। यू नो आपको और ज्यादा ह्यूमन फील होता है जब आप ऐसे बैठ के बात करते हैं। वो चीज मेरे जहन में थी सर। अब जैसे मैंने आपको कहा कि आज की डेट में हम किसी भी चीज को मोनेटाइज कर सकते हैं, तो ये फीलिंग को मैंने बेसिकली टू हेजी सर्कल्स में मोनेटाइज किया एज अ बिजनेस मॉडल, कि मुझे लोगों को साथ में लाना है, मुझे उनको उन जो बातें वो किसी से नहीं करते, जो वो खुद से भी नहीं करते, वो बातें उनसे बुलवानी है, उनकी पर्सनल स्टोरी शेयर करनी है। एंड आई वांट टू डू अ फ्यू एक्टिविटीज जहां पर वो खुद को ज्यादा पहचान पाए उन दो घंटों में और कुछ नए दोस्त बना के जाए। राइट, तो ये अभी आप थोड़ा सा यहाँ कुछ उसको कोई वेबसाइट के थ्रू है या यूट्यूब चैनल इंस्टाग्राम के साथ एसोसिएट होकर के हो सकता है, किस वे में? जी जो आपका टू इजी सर्कल्स है सर, वो अभी इंस्टाग्राम पे अवेलेबल है, वेबसाइट अब बन रही है क्योंकि अभी तक हमें बिल्कुल भी वेबसाइट की जरूरत नहीं थी। ये भी एक चेंज आया है कि पहले मेरे को सारे क्लाइंट्स और ऐप से, थर्ड पार्टी ऐप से, इनसाइडर, बुक माई शो, मीटअप ऐप, इन सब से मिलते थे मेरे क्लाइंट्स। बट अब क्योंकि चीजें चेंज हो चुकी हैं और हम ऑनलाइन कोर्सेस कर रहे हैं, तो अब वेबसाइट भी आ रही है। बट आप मतलब यू नो वो देख सकते हैं टेस्टिमोनियल सारे और पूरा हमारा करिकुलम देख सकते हैं। टेंशन फीलिंग दी अनियन बना, क्योंकि मुझे इतनी सारी बातें बोलनी थी लोगों को, इतना सारा मेरे अंदर है जो मुझे निकालना है और लोगों के साथ शेयर करना है। तो व्हाट कुड बी अ बेटर वे देन मेकिंग वीडियोस अबाउट थिंग्स दैट कैन हेल्प पीपल आल्सो। अभी रिसेंटली जैसे मैंने वीडियो बनाई कि हाउ कैन यू से नो, क्योंकि मुझे एज अ पर्सन नो बोलना नहीं आता था बिल्कुल, और इसमें लोग मेरा एडवांटेज लेते थे हमेशा। हाँ, ये होता है सभी के साथ में जी। तो ये यू नो इस तरह के टॉपिक्स मैं उठाती हूँ जहाँ पर आप वो बातें कई बार खुद से भी नहीं करते। एंड आई यूज दैट प्लेटफॉर्म अ लॉट टू स्प्रेड अवेयरनेस ऑन मेंटल हेल्थ। ये एक ऐसी चीज है सर जो मेरे बहुत ज्यादा क्लोज है, वो टू हिज सर्कल्स में भी हम करते हैं। इनफैक्ट अभी हम जितना भी कमा रहे हैं टू डिग्री सर्कल्स में, इट्स नॉट मच, बट जो भी पैंडेमिक के थ्रू हम कमा पा रहे हैं वो हम सारा यूज कर रहे हैं टू स्पॉन्सर थेरेपी उन लोगों की जो जिनको थेरेपी की जरूरत है बट अफोर्ड नहीं कर सकते। ओके ग्रेट। सो या बिकॉज दिस इज अ टाइम ऑफ नीड। अभी तो जो नॉर्मल लोग थे पहले, जिन्होंने पहले कभी एंग्जाइटी या डिप्रेशन फेस नहीं किया, वो भी कर रहे हैं। तो जिनको ऑलरेडी कोई कंडीशन थी उनके लिए तो और भी ज्यादा ये टाइम मुश्किल है। So, and therapy is very expensive. तो जो भी हम कमा रहे हैं हम सारा कुछ उसमें डाल रहे हैं। So that is what I'm trying to promote through both the channels. I wish you all the best, Soria. आप बड़ा अच्छा कर रहे हैं और अभी मुझको लगता है कि जितना आपने एक्सप्लेन किया और जिस वे में एक्सप्लेन किया, जो मुझको लगता है कि सोसाइटी के लिए और जो लिसनर हैं और जो ऑडियंस है, जो व्यूअर हैं इस यूट्यूब चैनल के, उनको काफ़ी अच्छा लगेगा।
एक बार फिर मैं दोबारा बोलना चाहूँगा कि जो आपके YouTube चैनल का नाम है द ये पीलिंग दी ऑनियन हाँ पीलिंग दी ऑनियन, पीलिंग दी ऑनियन एंड स्पेलिंग इंस्टाग्राम पी पे भी। डबल ई एल आई एन जी दी ओनियन, पीलिंग दी ओनियन, तो ये जी सूर्या का इंस्टाग्राम का पीलिंग दी ओनियन जो है इंस्टाग्राम जी का प्रोफाइल है, और यहाँ दूसरी साइड में जो आप देख रहे हैं ये यूट्यूब चैनल है, और इस ये यूट्यूब चैनल है यहाँ पीलिंग दी ओनियन, और उससे पहले जो आपको दिखाया ये इंस्टाग्राम का था, तो आप यहाँ दोनों को फॉलो कर सकते हैं, पीलिंग दी ओनियन, पी डबल ई एल आई एन जी दी ओनियन। अगर आप जो स्टूडेंट देख रहे हैं, जितने भी स्टूडेंट्स ये देख रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि अभी ये टाइम बहुत डिफिकल्ट है एंड यू वांट टू इम्प्रूव योर एक्सप्रेशन, आपको ये लग रहा है कि ज़रूरत है खुद को बेटर पहचानने की, अपने पर्पस को जानने की, यू नो टू फाइंड आउट हु यू रियली आर, तो आप डेफिनेटली आप यू नो यू कैन रीच आउट टू मी। आप टू हेजी सर्कल्स पे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं या पीलिंग द अनियन पे डीएम कर सकते हैं, बट गो फॉर इट बिकॉज बहुत ज़रूरी है ये टाइम को ठीक से यूटिलाइज करना और अपने आप को टाइम देना खुद को पहचानने के लिए। तो हमारे पास बहुत सारे कोर्सेज हैं जिस जो आपको हेल्प करेंगे, वन ऑन वन कोर्सेज हैं, तो आपको किसी के साथ भी नहीं करना, पर्सनल अटेंशन 100% कस्टमाइजेबल अटेंशन आपको मिलेगी और ये सपोर्ट आपको वन ऑन वन प्रोवाइड होती है। सो देर ऑल वन ऑन वन कोर्सेज, हम बिल्कुल 100% कस्टमाइजेबल कोर्सेज देते हैं। सो यू कैन यूज दिस टाइम ऑफ द लॉकडाउन टू नो योर सेल्फ बेटर।